बेबी ये प्रेग्नेंट क्या होता है? फालतू की बकवास मत करो, चलो यहाँ से। लगता है प्रेग्नेंट का मतलब गुस्सा होता है। अबे देख के चल। अबे मेरे से फालतू बकवास मत कर, मैं भी प्रेग्नेंट हूँ। कैसे आए गोरी हम तोहरे घर माँ, कैसे आए गोरी हम तोहरे घर माँ। देखे मेरी आँखें। तुम अगर चाहो ना तो तुम्हें कोई भी लड़का मिल सकता है। कोई भी? कोई भी? कोई भी? कोई भी, बस उसकी आंखें खराब होनी चाहिए। जवानी तेरी मुझको पागल कर गई रे, मस्त जवानी तेरी मुझको पागल कर गई रे, तेरी नजर की बिल्ली मेरे दिल पे गिर गई रे। उनसे मिलना है हमें आज, उनसे मिलना है हमें, चलो उनके लिए कुछ लेते चले और उनको दुआएं जानी